الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، باب مکمل ہو گیا تھا. میں نے آپ سے بتایا تھا کہ اگلا جو باب ہے، اگلا باب باب شفاعت، شفاعت کا جو باب ہے، اس سے پہلے جو ہم نے باب پڑھا وہ گویا کہ شفاعت کی تمہید ہے. کوئی بتایا تھا شفاعت کے باب میں، یہ شفاعت سے اس کا کیا تعلق تھا؟ جو ہم باب پڑھ کے آ چکے ہیں اس کا شفاعت سے کیا تعلق تھا، تمہید کس طرح سے ہے؟ جی آن لائن آن سائٹ ہینڈ ریز کر لیں. کوئی نہیں، فاطمہ جی آپ بتائیں. السلام علیکم. آواز نہیں آ رہی ہے، بند ہے اسپیکر. اچھا جی، اسپیکر بند ہے. جب آپ بولتے ہیں تو اسپیکر خاموش ہو جاتے ہیں، جب اسپیکر ہوتے ہیں تو آپ خاموش ہو جاتے ہیں. تو اسپیکر بند ہے، معذرت کے ساتھ، پتہ نہیں کوئی ایشو چل رہا ہے. جی آپ بتائیں، آپ میں سے کوئی بتائے. مشرقین اس لیے غیر اللہ سے استغاثہ کرتے تھے کہ وہ قیامت کے دن ان کی شفاعت کریں گے. جی ہاں، مشرقین کے نزدیک ان غیر اللہ کا ایک مقام اور مرتبہ ہے، اور گویا وہ یہ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان سے بہت محبت کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کا بڑا ہی بلند مقام ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ ان کی ریکویسٹ کو اور شفاعت کو ٹکرائیں گے نہیں، نہ چاہتے ہوئے بھی. تو اس میں گویا کہ ایک یہ پہلو تھا کہ ان کی عظمت اتنی ہے کہ اللہ تعالیٰ انڈر پریشر آ کے، ان کی محبت اور ان کے عظیم مقام کی وجہ سے اللہ تعالیٰ انڈر پریشر آ کے ان کی کوئی بات قبول کر لے گا، اگرچہ وہ نہ چاہتا ہوگا پھر بھی. تو اس تمہید میں ہم نے یہ بات، جو ہم نے خلاصہ یہ ہے جو حاصل کیا ہے، وہ یہ ہے کہ تم بات کرتے ہو نیک اولیاء صالحین انبیاء کے جو کہ زمین میں رہتے ہیں، آسمانی مخلوق کا کیا حال ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ کلام فرماتے ہیں؟ تو آسمانی مخلوق کا جب یہ عالم ہے اور یہ حال ہے، اور پہاڑ کا یہ حال ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کا کلام نازل کر دیا جائے تو اس پر دراریں پڑ جائیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حال ہے کہ اللہ ابھی ڈائریکٹلی نبی سے کلام نہیں کر رہے، اللہ تعالیٰ نے وہ وحی جبریل کو دی اور جبریل امین لے کر آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جس وقت وہ وحی کی جا رہی، جبریل امین جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی پڑھ رہے ہیں، اس وقت کیا حالت ہوتی ہے؟ صحابہ فرماتے ہیں کہ ایک صحابی تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے، اور ان کا جو تھائے، ان کا جو پاؤں تھا، وہ پاؤں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک کراس لیگ بیٹھے تھے، پلاٹھی مار کے بیٹھے تھے، تو ان کا پاؤں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کے تھوڑا سا نیچے تھا، جیسے کہ ایک تو قریب ہو کے بیٹھتے ہیں تو اس طرح آتا ہے نا کہ ایک کا پاؤں اوپر ہو ایک کا نیچے ہو. تو وہ صحابہ فرماتے ہیں کہ جب وہی آئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پاؤں اتنا ہیوی ہوا کہ مجھے لگ رہا تھا کہ میرا پاؤں بھی ٹوٹ جائے گا. ابھی اللہ کا ڈائریکٹ کلام نہیں ہوا، یہ وہ کلام جو کہ نقل ہوا ہے جبریل امین کے تھرو، اس کی یہ ہیبت. اور دوسری حدیث میں بھی، صحیح بخاری وغیرہ میں بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی ہو رہی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کپڑا تھا تو جب دیکھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سخت سرخ اور ریڈ ہوا تھا، اور اتنی سردی میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک پر پسینہ آ رہے ہوتے تھے، یعنی وحی کا بوجھ ایسا تھا.
तो ये इनडायरेक्ट कलाम में ये हालत होती थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। ये कैसे ये इस तरह की बातें करते हैं कि कल को हमारे हमें जो है वो छुड़ा लेंगे और बचा लेंगे, इन्हें अल्लाह की कदर मालूम नहीं है। मा कदरुल्लाह हक्का कदरी, बाब शफा शफात शफ कहते हैं ऑड को, ऑड सॉरी शफ कहते हैं इवन को, इवन नंबर होता है ना, वितर कहते हैं ऑड को। और इसको इवन इवन नंबर यानी इवन नंबर 2, 4, 6, 8, 10 ठीक है, और ऑड नंबर 1, 3, 5। वितर इवन नंबर होता है, इसीलिए हम जो वितर पढ़ते हैं वो कितनी होती है, 1, 3 रकात, 1 रकात, 5 रकात, 7 रकात, 9 रकात, ये वितर की तादाद है। तो इसको शफात, ये जो लफ्ज शफात है इसमें क्या इवन नंबर से क्या कनेक्शन है, यानी ये कनेक्शन है कि मिसाल के जो सिफारशी है जो सिफारशी है जो सिफारिश करने वाला है और जिसके हक में सिफारिश की जा रही है, जो सिफारिश करने वाला है उसको कहते हैं शाफे, सिफारिश करने वाला इसम फाइल का सीखा है, और जिसके हक में सिफारिश की जा रही है उसको कहते हैं मशफू लहू, जिसके हक में सिफारिश की जाती है उसको कहते हैं मशफू लहू। तो गोया के शाफे मशफू लहू के साथ मिलकर इवन होके अपनी रिक्वेस्ट आगे बढ़ा रहा है, क्योंकि मशफू लहू खुद से अपनी रिक्वेस्ट और अपने आप को बचा और अपना पैगाम नहीं आगे बढ़ा सकता, लिहाजा शाफे जो सिफारिश करने वाला है वो गोया के इसके साथ मिल के इवन होके अपनी डिमांड आगे रख रहा है। समझ आ रहा है? जी ये लुगत से इसका कनेक्शन है, लोगवी और सिलाही कनेक्शन में आपको बता रहा हूं। लुगत में इसको कहते इवन नंबर को कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे शफात में इवन नंबर का कॉन्सेप्ट कैसे पाया जाता है यही मैं बता रहा हूं कि सिफारिश करने पहले मशफू लहू अकेला था वितर, लेकिन चूंकि वो आगे अपनी डिमांड अकेला नहीं रख सकता लिहाजा शाफे जो सिफारिश करने वाला है वो मशफू लहू के साथ मिलकर इवन हो जाता है ना, एक से दो हो जाते हैं, तो जब इवन होके वो अपनी जो है वो इवन होके यानी पहले एक था फिर दो थे, दो हो गए, तो अब सिफारशी यानी शाफे और मशफू लहू एक साथ मिलके। बहरहाल इसमें इतनी कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज नहीं है जो इतनी लंबी बात की जाए, आगे चलते हैं। शफा शफात जो है आगे अल्लाह ताला का कॉल है। अच्छा शफात की कंडीशंस हैं, शफात की किस्में हैं, ईयर वन में हमने पढ़ी है, ईयर वन में हमने पढ़ी है शफात की किस्में कितनी है, पता है किसी को, कोई आगे आके बताए हैं कि शफात की किस्में कितनी है, शफातुल कुबरा है ठीक है, और इसी तरह जो है वो जहन्नुम में जिनके हक में फैसला हो गया लेकिन अभी जहन्नुम में नहीं गए उनके हक में सिफारिश होगी, इसी तरह तीसरी किस्म यह है कि जो जहन्नुम में दाखिल हो गए उनको जहन्नुम से निकालने के लिए सिफारिश होगी, इसी तरह जन्नत में जाने के लिए दरवाजा खोलने के लिए सिफारिश नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे, ये शफात की मुख्तलिफ किस्में हैं। और इसी तरह जो लोग जनाजे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जो लोग किसी शख्स के जनाजे में 40 मुवाहिद 40 40 40 तौहीद परस्त लोग जमा हो जाएं तो अल्लाह ताला उस फौत शुदा के हक में इन 40 लोगों की शफात कबूल करता है, तो जनाजा शफात ही है, हम सिफारिश कर रहे होते हैं, ये किस्में हैं शफात, ठीक है, शफात की किस्में हैं। इसी तरह शफात की शरायत भी है, शफात की शरायत क्या है कि अल्लाह ताला उस शख्स से राजी हो जिस अल्लाह ताला मशफू लहू से राजी हो और अल्लाह ताला शाफे से भी राजी हो, अल्लाह ताला शाफे को इजाजत दे और अल्लाह ताला मशफू लहू के हक में राजी हो, और मशफू लहू जो है वो मुवाहिद हो। हाँ दुनिया में ये नहीं क्राइटेरिया बन सकता, दुनिया में हम मैं आपके लिए दुआ करता हूँ आप मेरे लिए दुआ करते हैं, ये गोया कि अल्लाह ताला से एक सिफारिश ही है ना, तो इसमें ये क्राइटेरिया नहीं है कि अल्लाह ताला यानी ये तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे हमारे पास फ्री विल है, आखिरत में फ्री विल नहीं होगी,
आखिरत में फ्री विल नहीं होगी, ये क्राइटेरिया आखिरत के लिए है। जी मशफू लहू का मतलब मैंने ये बताया, ये इसम मफूल का सीगा है, मशफू लहू यानी जिससे जिसके हक में सिफारिश की जा रही है। मिसाल के तौर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंशाल्लाह अल्लाह ताला से दुआ है हमारे हक में सिफारिश करें, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, शाफे है, हम क्या है, मशफू लहू, हम मशफू लहू। तो अल्लाह ये जरूरी है, ये कंडीशन है कि हम जो है अल्लाह ताला हमसे राजी हो और अल्लाह ताला शाफे को इजाजत भी दे, बगैर इजाजत के शाफे जो है वो सिफारिश नहीं कर सकता। और जो मशफूल हुआ है वो जरूरी है कि वो मुवाहिद हो, वो मुवाहिद हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा ने पूछा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि सबसे खुश नसीब इंसान आपकी सिफारिश को हक हासिल करने का किसको है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि यार वो शख्स जो ला इलाहा इल्लल्लाह खालिस दिल से वो कहता है, खालिस दिल से वही कहता है जो मुवाहिद हो, जिस पर अमल हो, जिस पर अमल भी हो, सिर्फ कौल ना हो। इसमें मैंने मोतजिला और खवारिज का भी बताया था। जी हाँ बिल्कुल, शफात का मैंने इसमें यरवन में जो मोतजिला है और जो खवारिज है उनका भी बताया था कि मोतजिला और खवारिज जो है वो शफात के कायल नहीं है। आखिरत में गुनाह कबीरा के जो मुर्तकबीन है उनके हक में वो कहते हैं कि सिफारिश नहीं होनी, क्योंकि वो ये कहते हैं कि जो गुनाह कबीरा करता है वो काफिर हो जाता है, जब काफिर होता है तो हमेशा जहन्नम में जाएगा, लिहाजा उनके नजदीक जो है वो शफात नहीं है। और मैंने ये भी बताया था, मैं सब रिवाइज कर रहा हूं, अब आप ऐसे ऐसे रिवाइज करा रहे हैं तो मैं रिवाइज कर लूं। शफात के दो तस्वुर हैं, एक मुशरिकीन का कॉन्सेप्ट ऑफ शफा है और एक दीन इस्लाम का कॉन्सेप्ट ऑफ शफा है। मुशरिकीन का तस्वुर शफात यही है कि जो शाफे है अल्लाह के हाँ उसका मकाम, अल्लाह की मोहब्बत उससे इतनी है कि कल वो हमें अल्लाह से, अल्लाह के अजाब से बचा लेगा या हमें कोई फायदा दे देगा दुनिया में और आखिरत में, क्योंकि अल्लाह ताला उनसे बहुत मोहब्बत करते हैं, अल्लाह ताला कोई इनकी रिक्वेस्ट नहीं ठुकराएंगे, लिहाजा अल्लाह ताला अंडर प्रेशर आके इनकी सिफारिश कबूल करेंगे। ये क्या है, मुशरिकीन का तसव्वुर शफात। और दीन इस्लाम का तसव्वुर शफात क्या है, जो कि ये मैंने बताया कंडीशंस के साथ, शाफे से शाफे को इजाजत हो, मशफू लहू से राजी भी हो, और मशफू लहू जो है किससे राजी होगा, अल्लाह ताला जो मुवाहिद होगा। तो ये दोनों कंडीशंस, ये दीन इस्लाम का तसव्वुर है। अब कुरान ने अक्सर मकामात पर शफात की नफी की है, शफात की नफी की है, जैसे कि ला तुगनी शफातुहुम शैया, यही इसी बाब में आयत है, और इसी तरह अल्लाह ताला ने अक्सर जगह फरमाया कि कोई सिफारिशी नहीं होगा उस दिन, कोई सिफारिशी नहीं होगा उस दिन, कोई मदद करने वाला नहीं होगा, इस तरह की आयत है। तो यहाँ पे जिस सिफारिश की या शफात की नफी है वो मुशरिकीन के तस्वुर शफात की नफी है, और जहां पे अल्लाह ताला ने शफात को एंडोर्स किया है, शफात को साबित किया है, वहां पे दीन इस्लाम का तसव्वुर शफात है। ये तजाद नहीं है, बहुत से लोगों को ये कुरान में कॉन्ट्रडिक्शन नजर आती है कि अल्लाह ताला ने कई मकाम पर शफात की नफी की है और कई मकाम पर शफात को साबित किया है, तो जहां पर नफी की है वहां पर मुशरिकीन का तसव्वुर शफात है, और जहां पर साबित किया है वो दीन इस्लाम का तसव्वुर शफात है। एक सेकेंड, एक सवाल मैं यहाँ पर ले लूं, शफात के लिए कंडीशंस ऑफ इस्लाम की शफात, इस्लाम में शफात की कंडीशंस क्या है, शाफे को इजाजत हो और मशफू लहू से अल्लाह ताला राजी हो। अब सवाल ये पैदा होता है जब ये कंडीशंस है तो जब अल्लाह ही पर मामला लौटता है सिफारिश का, तो फिर अल्लाह ताला डायरेक्ट जन्नत में दाखिल कर दे, क्यों ये एक पूरा प्रोसेस शफात का हो रहा है। तो उसका जवाब ये है कि अल्लाह ताला जो है वो इन शाफीन को, शफात करने वालों को एक बुलंद मकाम देना चाह रहे हैं, एक बुलंद मकाम देना चाहते हैं, मकाम महमूद है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। ठीक है जी, क्या सवाल है।
क्या खवारिज अल्लाह ताला की उन आयात को नहीं समझते जहां पे अल्लाह ताला की मगफरत का ऐलान है और इस तरह की बात, मतलब अल्लाह ताला की रहमत और फजल? जी बिल्कुल समझते हैं। वो ये कहते हैं कि ये मरने से पहले अगर इंसान तौबा कर ले, गुनाह कबीरा कर लिया, अब तौबा करके दोबारा इस्लाम में दाखिल हो गया तो ठीक है। जो भी शुबहात जन्म लेते हैं, इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि जितने भी फिरकाए वाल्ला हैं, गुमराह फिरके हैं, गुमराह लोग हैं, इनके दो बुनियादी सबब होते हैं। जितने गुमराह फिरके हैं, इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह फरमाते हैं दो बुनियादी, या आप अक्सर सवाल करें इसलिए करते हैं कि इनको क्या ये आयत नहीं समझ में आती, इनको ये आयत नहीं दिखती, आपने दो चार दफा, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जितने फिरकुद्दाल्ला हैं, गुमराह फिरके हैं, बुनियादी दो वजह होती है, सू उल फहम व सू उल कसद। सू उल फहम कहते हैं मिसअंडरस्टैंडिंग, गलत फहमी, मिसअंडरस्टैंडिंग, कुरान का गलत मतलब निकाल लिया। मिसअंडरस्टैंडिंग बुनियादी वजह है गुमराही की। और दूसरा सू उल इरादा, सू उल कसद, नीयत ही खराब है इंसान की, पहले से उसने कोई अकीदा फर्ज कर लिया और फिर कुरान में वो अपनी दलील ढूंढ रहा है। चले आगे चलते हैं। इसी आयत में जैसे अल्लाह ताला ने बाबू शफात की पहली आयत में अल्लाह ताला ने शफात की नफी की है, वानजर बिल लदीना यखाफून अन युहशरू इला रब्बिहिम लैस लहुम मिन दूनिही वलीयुन वला शफीअ। और इसके जरिए डराए उन लोगों को, अल्लदीना यखाफून, किन लोगों को डराए, जो डरते हैं, खौफ रखते हैं, अयुहशरू, इस बात का कि वो जमा किए जाएंगे, इला रब्बिहिम, अपने रब के हाँ, यानी कल को वो अल्लाह ताला के से मिलने से डरते हैं, अल्लाह की मुलाकात का उनको खौफ है, लैस लहुम मिन दूनिही, नहीं है अल्लाह के सिवा वलीयुन, उनका कोई मददगार, वला शफी, और नहीं है कोई अल्लाह के सिवा उनका सिफारशी। अल्लाह ताला ने यहां मुतलकन शफात की नफी की है, तो क्या ये कौन सी शिफात की नफी है? मुशरिकीन के तसव्वुर शिफात की नफी है, मुशरिकीन के तसव्वुर शिफात की नफी है, मुतलकन शिफात की नफी नहीं है। लैस लहुम मिन दूनिही, नहीं है उनके लिए शफात। ठीक है, अगली आयत है, कुल लिल्लाही शफात जमीया, अल्लाह ही के लिए है तमाम के तमाम शफात। मैंने आपको लाम के बारे में बताया, लाम हर्फ जर मुख्तलिफ किस्मों पर आता है, लाम इस्तिग़राक का भी होता है, लाम मिल्कियत का भी होता है, बताया ना आपको मैंने। तो यहाँ पे लाम कौन सा है? कुल लिल्लाही, अल्लाह ही के लिए है तमाम के तमाम शफात। जी कौन बताएंगे? मिल्कियत के लिए, जी बिल्कुल सही बताया आपने, अल्लाह ही की मिल्कियत में, अल्लाह ही की परमिशन से होगा ना, तो अल्लाह की मिल्कियत में। अगली आयत है, मंजिल लजी यशफाउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, बेसिक सी आयत है, बस ऐसे ही इनको पढ़ के एक रिविजन हो जाएगा। मंजिल लजी यशफाउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, कौन है जो अल्लाह के हाँ सिफारिश कर सकता है मगर बगैर अल्लाह की इजाजत के? अल्लाह की इजाजत के बगैर कोई सिफारिश नहीं कर सकता। अच्छा, अभी यहाँ पे एक हम वही आर्ग्यूमेंट लेते हैं, ठीक है, जैसे कि हम पिछली एक दो इसमें चीजें में करते हुए, इससे होता है, इससे फायदा होता है आप लोगों को, ये आर्ग्यूमेंट थोड़ा सा होता है, हाँ एक क्लैरिटी आती है। किनको ऑनलाइन लोगों को फायदा होता है, या बिल्कुल ऐसा लग रहा है पता नहीं ये क्या चल रहा है, ये कुछ अजीब से ही है, वो बेचारा एक अगर एक जो शिर्क कर रहा है या गैर अल्लाह को पकार रहा है, मैं उसको लिख के आर्ग्यूमेंट थोड़ी दिखाऊंगा, नहीं तो मैं ये नहीं कह रहा कि आप लिख के दिखाएं, कम अज कम अपनी क्लैरिटी के लिए तो आप समझे ना, आपको क्लियर होगी ये चीज। हाँ, वो टैगल कैसे करना है? चले तो फिर इस पे भी आर्ग्यूमेंट लेते हैं, शिफात के बाद वो मुशरिकीन कहते हैं कि हा उलाई शुफाउना इंदल्लाह, कि ये जिनको हम गैर अल्लाह को पुकारते हैं ये हमारे अल्लाह के हमारे सिफारशी हैं। मुशरिकीन का बुनियादी अकीदा है,
मुशरिकीन ये नहीं मानते कि इन्होंने आसमान और जमीन पैदा किया है और इन्होंने जो है वो ये सब ये रिस्क देते हैं, नहीं, ये कहते हैं कि ये अल्लाह के हमें करीब करते हैं, बस हम इनको खुश करते हैं, ये अल्लाह के हमें करीब कर देते हैं बस, ये और इससे कुछ नहीं है। अब हम देखते हैं कि अच्छा ये आर्गुमेंट का जो तरीका है ये दूसरा मैं आपको, वो डिफरेंट है जो हम पढ़ के आए ना कि प्रेमिस वन प्रेमिस टू कंक्लूजन, ये डिफरेंट है, मार्कर भी नहीं है सही। अच्छा जी, तो ये कहते हैं कि मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला अपने इन लोगों से इतनी मोहब्बत करते हैं, इतनी मोहब्बत करते हैं इन लोगों से कि अल्लाह ताला जो है वो इनकी कोई बात को टालते नहीं है। तो अब देखिए मिसाल के तौर पर मिस्टर ए है, ठीक है, ये कौन है, अभी हम केस स्टडी ले रहे हैं, मिस्टर ए मशफू लहु है, जिसके हक में सिफारिश की जा रही है। अब मिस्टर ए के बारे में 2, 3, 4 शायद देखेंगे हम, शायद 4 ऑप्शंस हो सकते हैं, 4 ऑप्शंस हो सकते हैं मिस्टर ए की शिफायत के बारे में, क्या क्या, अल्लाह ताला भी राजी हैं और रसूलुल्लाह, मिसाल के तौर हम रसूलुल्लाह ले रहे हैं यहाँ पे, शाफ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी राजी हैं, टिक मार्क का मतलब है ये राजी हैं, समझ आ रहा है, अल्लाह भी राजी हैं इनके बारे में और रसूल भी इनसे राजी हैं। दूसरा ऑप्शन, दूसरी पॉसिबिलिटी, मेरे ख्याल में शायद ऑनलाइन नहीं दिख रहा होगा, नजर आ रहा है, दूसरी पॉसिबिलिटी है, ये आर्गुमेंट का तरीका ये होता है कि आप सारी पॉसिबिलिटीज निकाल दो, जितनी पॉसिबिलिटी जितने इम्कानात हैं, और फिर जो इम्कानात सही नहीं है उनको कैंसिल आउट करते जाओ, तो आखिर में आपके पास एक पॉसिबिलिटी बचेगी और वही सही जवाब होता है, ठीक है। ये अल्लाह ताला ने कुरान में यूज किया है, ये जितने मैं आपको तरीके रखा बता रहा हूँ ये कुरान में यूज, लेकिन कुरान में ये इस तरह से तरतीब नहीं है, लेकिन पीछे जो इंफॉर्मेशन चल रही होती है वो यही चल रही होती है, क्योंकि इंसान का माइंड जो है वो इसका यूज टू है, लेकिन इंसान जो है वो उसको इस तरह से जब लिखता है खोल के तो उसको ज्यादा समझ में आता है, ठीक है। ये अगरचे इम्प्लाइड होता है, मैं ये कोई नई चीज नहीं पढ़ा रहा, ये आपके जहन में इम्प्लाइड होगा, ये मिसाल के तौर पर अगर मैंने आपको ये सब बताया तो ये आपको ऑलरेडी पता होगा, मैं सिर्फ आपको आपके अंदर से जो कुछ है वो एक ऑर्गेनाइज्ड वे में निकाल रहा हूँ, ठीक है। दूसरा ऑप्शन ये है कि अल्लाह ताला राजी नहीं है लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी है। तीसरा ऑप्शन ये हो सकता है कि अल्लाह ताला राजी है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी नहीं है। चौथा क्या होगा, दोनों राजी नहीं है। इसके अलावा पांचवा कोई ऑप्शन है नहीं, इसके अलावा पांचवा कोई ऑप्शन नहीं है। चले अब एक एक करके ऑप्शंस को एनालाइज, इसको जो है वो अरबी में कहते हैं असब्र, इस आर्गुमेंट फॉर्म को असब्र व तकसीम, इंग्लिश में मुझे नहीं पता क्या कहते हैं, असब्र व तकसीम, यानी यू ले आउट ऑल द पॉसिबल ऑप्शंस एंड देन यू चूज द करेक्ट वन, क्या बता रहा, हाँ ये चार इम्कान आते हैं, चार पॉसिबिलिटीज है, एक एक करके ऑप्शन को आप एनालाइज करें। इस ऑप्शन में शफायत मुमकिन है मिस्टर ए के लिए, नहीं, कैंसिल कर दें उसको। थर्ड ऑप्शन में अल्लाह राजी है लेकिन रसूल राजी नहीं, ऐसा हो सकता है, रसूल अल्लाह जिस चीज से राजी हो और रसूल उस चीज से राजी ना हो, ऐसा हो सकता है, नहीं हो सकता, ये ऑप्शन कैंसिल हो गया। ये ऑप्शन हो सकता है कि अल्लाह जिस चीज से राजी नहीं है रसूल राजी हो जाए, ये भी नहीं हो सकता, ये बचा यही कि जिस चीज से अल्लाह राजी है रसूल भी उस चीज से राजी है, जिस शख्स से अल्लाह ताला राजी है रसूलुल्लाह भी उससे राजी है, तो ये ऑप्शन है, ठीक है। यानी अब एक शख्स है जो मुशरिकीन का तसव्वुर शफात रखता है, वो ये चीजें मानता है, बोलता है मैं ठीक है ये ऑप्शन नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं, मैं मानता हूं,
लेकिन वो इस ऑप्शन को, ऑप्शन नंबर टू को कहता है कि इवेंचुअली ये ऑप्शन नंबर वन बन जाता है। कैसे? मुशरिकीन यानी ये जो मुशरिकीन का अकीदा शफायत होता है, वो कहते हैं कि जिससे रसूल राजी हो गए, अगरचे अल्लाह उससे राजी ना हो, रसूल राजी हो गए जिससे, तो ये ऑप्शन जो है वो ऑप्शन नंबर वन में कन्वर्ट हो जाता है, फिर अल्लाह भी उससे राजी हो जाते हैं। तो अब इसका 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 जो नतीजा है, यानी इस इसका कि जिससे रसूल राजी हो, अगरचे अल्लाह राजी ना हो, लेकिन इवेंचुअली बिल आखिर अल्लाह भी उससे राजी हो जाते हैं, इसका लाजमी नतीजा ये निकलता है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा ऊपर है, अल्लाह की रजा नीचे है। अल्लाह की रजा अल्लाह के नबी, अल्लाह की रजा रसूलुल्लाह की रजा पर डिपेंडेंट है। क्या आप इस बात को तस्लीम करते हैं? कोई नहीं, मुशरिक भी नहीं कर रहा है। मुशरिक अब उसको उसको जो है वो अकल में आएगी कि हाँ ये मैं क्या कर रहा हूं, ठीक है? तो वो इस बात को तस्लीम, उसको पता नहीं होता, वो जो है या तो कोई शुबा होता है या बस वो ऐसे ही देखा देखी में कर रहा होता है। जब उसको ये बताएंगे कि आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा को मुकद्दम कर दिया अल्लाह की रजा पर, आपने रसूलुल्लाह को माबूद बना लिया, अल्लाह को नीचे कर दिया, तो लिहाजा ये भी जो है वो सही नहीं है। अब दीन इस्लाम का तसव्वुर शफात क्या है कि जिससे अल्लाह राजी हो, जिससे अल्लाह राजी हो, हम ये लेते हैं, अगर जिससे अल्लाह राजी हो, अगर चे रसूल की ला इल्मी की वजह से वो राजी ना भी हो, बात गौर से सुने, दीन इस्लाम का तस्वुर किया है सही तस्वुर कि अल्लाह जिस शख्स से राजी हो, रसूलुल्लाह उससे राजी ना भी हो, किस बुनियाद पर? ला इल्मी की बुनियाद पर, तो ये ऑप्शन नंबर वन में कन्वर्ट हो जाता है। इसकी दलील है मेरे पास, दलील ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हौज़े कौसर पर होंगे, हौज़े कौसर पर होंगे, और ऐसे लोग हौज़े कौसर पर कौन लोग आ सकते हैं? जिनके आज़ा वुजू से चमक रहे हुए होंगे, चमकते हुए होंगे, वो आएंगे, वुजू करते होंगे यानी नमाजी होंगे, दीन मुसलमान होंगे, वो आएंगे, रसूलुल्लाह उनको रोक दिया जाएगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहेंगे? उम्मती, मेरे उम्मत के लोग हैं, असहाबी, एक दूसरी रिवायत में उसहाबी, मेरे सहाबा, सहाबा नहीं, मेरे कंपेनियंस यानी मेरे दीन जो मेरे बाद आने वाले मुसलमान, क्योंकि मैंने उनको पहचान लिया है, उनके आज़ा चमक रहे हैं, तो ये मेरे असहाब हैं, मेरे दीन के मेरे उम्मती हैं, उनको आने दो। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे फर्स्ट प्लेस में इब्तिदा में अल्लाह राजी है, अल्लाह या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके रुकने पर राजी नहीं थे, ला इल्मी की बुनियाद पर, यानी उनके रुकने पर फरिश्तों ने जो किया वहां पर वो उनकी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त राजी नहीं थे, लेकिन जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म हो गया कि इन्होंने आपके जाने के बाद आपके दीन को बदल के रख दिया, जब ये इल्म हो गया तो फिर अल्लाह की रजा और रसूल की रजा मिल गई। एक सेकेंड, इसको मैं पूरा कंप्लीट कर लूं फिर सवाल लूंगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा अल्लाह की रजा पर डिपेंडेंट है, जहां अल्लाह राजी होगा वहां रसूल राजी हो जाएंगे। तो लिहाजा जब अल्लाह की रजा मुकद्दम है और रसूलुल्लाह की रजा डिपेंडेंट है अल्लाह की रजा के, तो फिर इबादत किसकी होगी, शफात किसकी होगी, किससे मुतालबा किया जाएगा? अल्लाह से, ठीक है? तो यही एक जो है वो आपके पास ऑप्शन बचता है। लेकिन अगर आप कहते हैं कि नहीं, अल्लाह ताला अपने रसूल से मोहब्बत इतनी करते हैं कि रसूल की रजा ऊपर हो जाती है और अल्लाह की रजा नीचे हो जाती है, तो नऊज़ु बिल्लाह, ये तो अल्लाह में नुक्स आप तलाश कर रहे हैं और अल्लाह को आपने नीचे कर दिया, अल्लाह में नुक्स है। इसीलिए अल्लाह ताला कुरान में जो है वो फरमाते हैं कि वतआला सुभानहू वतआला अम्मा यशरिकून, बुलंद है। इन मुशरिकीन ने अल्लाह को नीचे लेवल पर रख के रख दिया, इंसानों वाला लेवल दे दिया, अल्लाह का लेवल नीचे कर दिया। व तआला, अल्लाह ताला ने फरमाया बुलंद है अल्लाह ताला जो वो शिर्क करते हैं, अल्लाह ताला का लेवल उन्होंने नीचा कर दिया, अल्लाह ताला इन लेवल से बहुत बुलंद है जो ये शिर्क करते हैं। और शफायत में जो है मैंने बताया भी था कि ये एक फोर्थ पॉइंट के साथ जो अरबी लिखी है वो रिपीट करते हैं, फोर्थ पॉइंट के साथ अरबी लिखी नहीं, ये एक आर्ग्यूमेंटेशन का तरीका है, आर्ग्यूमेंट
ले डाउन करने का एक तरीका है जिसको असबर व तकसीम कहते हैं, सीन बा रा व तकसीम, आखिर में मीम है, मीम की मीम जो है वो अगर से दिख नहीं रहा लेकिन आखिर में मीम है। सवाल है पॉइंट नंबर थ्री में शफात हो जाएगी। देखिए ऐसा हो, मैंने ये बताया कि इब्तिदा में हो सकता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ला इल्मी की बुनियाद पर पता ना हो, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि अल्लाह जिससे राजी हो और फिर रसूल भी उससे राजी ना हो, ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है, जिस चीज से अल्लाह ताला राजी है, जो चीज अल्लाह की रजा से मतलब है अल्लाह को जो पसंद है, जो भी चीज हो, तो जरूरी है वो कि रसूल भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह की तरफ से मुबल्लिग हैं, तो अल्लाह के रसूल को भी वही चीज पसंद हो। सबर, सबर जी, सबर, सबर कहते हैं बंद करना, यानी ऑप्शंस को ले डाउन करके एक बंद कर देना और फिर एक एक करके जो है वो उसकी पॉसिबिलिटी को एनालाइज करना कि वो ऑप्शन कितना पॉसिबल है। अब आगे चलते हैं। कहाँ गया? मंजिल लज़ी यशफ़ाउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, ये हो गया। और अगला अल्लाह ताला का फरमान है, इसको आप पढ़ लीजिएगा, ये भी यही माना अदा करने। इसके बाद अल्लाह का फरमान है कुल इदउ लज़ीना ज़अमतुम मिन दूनिल्लाहि, ये आयत इसको थोड़ा पढ़ें, इसको थोड़ा हम खोलते हैं, इंपॉर्टेंट है। कुल इदउ लज़ीना ज़अमतुम मिन दूनिल्लाह, ए नबी आप इनसे कहें तुम पुकारो, ए मुशरिकीन तुम पुकारो उनको जिनके बारे में तुम गुमान करते हो अल्लाह के अलावा, यानी जिनको तुमने अल्लाह के अलावा माबूद बना रखा है, गुमान करते हो, तुम्हारा महज गुमान है, माबूद नहीं है वो। तो ए नबी आप इनसे कहें कि आप अल्लाह के अलावा इन्हें पुकारें, जिन्हें पुकारते हैं, ला यमलिकून मिसकाला ज़र्रतिन फिस समावाती वला फिल अर्द। अब अल्लाह ताला दलील दे रहे हैं कि इनको बतौर सिफारशी बनाना क्यों सही नहीं है, अल्लाह ताला दलील दे रहे हैं। वापस से अल्लाह ताला क्या हमें इस आयत में समझाना चाह रहे हैं, आयत सूरह सबा की आयत है, आयत नंबर 22। अच्छा यहां पे आयत पूरी नहीं दी हुई है, अगर आप लोगों के पास कुरान है तो मोबाइल में निकाले। फिर समावादी वला फिल अर्द, इसके बाद क्या है जी, ये पूरी आयत निकालें, मैं पूरी आयत से आपको कुछ बताना चाह रहा हूं। सूरह सबा है आयत नंबर 22, सूरह सबा आयत नंबर 22 और आयत नंबर 23। ठीक है, अब ये बता रहे हैं कि अल्लाह ताला यहां पे हमें बताना क्या चाह रहा है, मकसद क्या है, इनका तसव्वुर शफात पर रद्द, अल्लाह ताला मुशरिकीन के तसव्वुर शफात पर रद्द कर रहे हैं, और जो उन्होंने माबूदाने बातला बना रखे हैं जिनको पुकारते हैं उनका रद्द कर रहे हैं। पहली चीज, अल्लाह पहली दलील ये थी अल्लाह ताला ने कि तुम इनको जिनको पुकारते हो, सिफारिशी बनाया हुआ है जिनको तुम जिनको पुकारते हो, ये ला यमलिकूना मिसकाला ज़र्रतिन फिस समावाती वला फिल अर्द, पहली दलील, ये जर्रा बराबर भी आसमान और जमीन में मिल्कियत नहीं रखते। मिल्कियत के बारे में हमने पहले भी पढ़ा है, ठीक है, मिल्कियत नहीं रखते, कामिल मिल्कियत नहीं रखते। ला यमलिकूना मिन कितमीर की आयत में हमने पढ़ा था, हाँ इसको ला यमलिकूना, इसको अंडरलाइन करके लिख दें, ये पहली दलील है, पहला जवाब है, ये वो लोग जो गैरुल्लाह को पुकारते हैं उस पर रद है, उसका जवाब।
वो लोग जो गैर अल्लाह को पुकारते हैं उसका जवाब, पहला जवाब यह है, पहली दलील यह है कि वो मिल्कियत नहीं रखते जरा बराबर भी, कितमीर के बराबर भी वो किसी चीज की मिल्कियत नहीं रखते। दूसरा है आगे, ला यमलिकून मिसकाल ज़र्रतिन फिस समावाति वला फिल अर्द वमा लहुम फीहिमा मिन शिर्क। इसको भी अंडरलाइन करें, वमा लहुम फीहिमा मिन शिर्क, और इन माबूदाने बातला की जिनको तुम पुकारते हो कोई पार्टनरशिप भी नहीं है, कोई शिरकत भी नहीं है, यानी कोई पार्टनरशिप नहीं, कोई शेयर नहीं है, कोई हिस्सा नहीं है, कोई हिस्सा नहीं है। ये दूसरी दलील है। मैं इस दलील को वापस से समराइज करूंगा, वला फिल अर्दी सॉरी वमा लहुम मिन जहीर, ये तीसरी दलील है, ना ही अल्लाह का इनमें से कोई मददगार है, ये तीसरी दलील है। चौथी, वला तनफाउ शफायत इंदहु इल्ला लिमन अदना लहू, और नहीं शफायत फायदा देगी अल्लाह के यहां सिवाय उसके जिसके लिए अल्लाह ताला इजाजत दे, ये चौथी दलील है। अब मैं ये बात कर रहा हूं कि जो लोग गैरुल्लाह को पुकारते हैं, उनकी इबादत करते हैं, अल्लाह ताला उनको जवाब दे रहे हैं, उनको रद्द कर रहे हैं, उनको रद्द कर रहे हैं चार तरीकों से। क्योंकि देखिए, जो गैरुल्लाह को पुकारता है, जो गैरुल्लाह को पुकारता है उसमें चार किस्म की वजूहात की बुनियाद पर पुकारता है। जो शख्स गैरुल्लाह को पुकारता है वो चार बुनियादी वजूहात की बुनियाद पर पुकारता है। पहली वजह, वो ये अकीदा रखता है कि शायद ये आसमान और जमीन में से किसी चीज की मिल्कियत होगी इसके पास, अल्लाह ताला ने इसकी नफी कर दी। फिर दूसरा एक वहम भी आ सकता है कि ठीक है मिल्कियत नहीं है लेकिन शेयर हो सकता है, हिस्सा हो सकता है, पार्टनरशिप होगी। शेयर भी अल्लाह ताला ने यह भी नफी कर दी कि हिस्सा भी नहीं है। फिर तीसरा मुशरिक के जहन में यह ख्याल आ सकता है कि ठीक है ओनरशिप भी नहीं है, पार्टनरशिप भी नहीं है, मदद की होगी, जिन गैरुल्लाह को हम पुकारे अल्लाह की मदद कर, हो सकता मदद की हो, ठीक है ओनरशिप नहीं है, पार्टनरशिप नहीं है लेकिन मदद की होगी। तो अल्लाह ताला ने मा लहुम मिन जहीर, कोई मददगार नहीं है, इससे नफी कर दी कि कोई मददगार भी नहीं, कोई किसी ने किसी अल्लाह की हेल्प भी नहीं की है, कोई मददगार नहीं है। फिर चौथा वहम आ सकता है मुशरिक के जहन में, वो ये कह सकता है कि ठीक है ओनरशिप भी नहीं है, कोई हिस्सा भी नहीं है, मदद भी नहीं की, लेकिन ये अल्लाह के करीब तो है ना, ये लोग अल्लाह के करीब तो हैं, तो लिहाजा मैं इनके आगे अपनी डिमांड्स रखूंगा, मैं इनको खुश करूंगा और ये अल्लाह के आगे रखेंगे, तो इनका मकाम और मर्तबा बुलंद है। अल्लाह ताला ने इस चीज की भी अगली आयत में नफी कर दी, वला तनफाउ शफायतु इंदहू इल्ला लिमन अज़िना लहू, नहीं शफायत देगी, नहीं फायदा देगी शफायत अल्लाह के यहाँ सिवाय उसके जैसे अल्लाह ताला इजाजत दे। तो मुशरिक की चार बुनियादी वजूहात जिस पर वो शिर्क करता है, अल्लाह ताला ने इन चारों वजूहात की जड़ को काट दिया। समझ आ रहा है? यहां तक कोई सवाल है? तीसरी कौन सी थी? मदद वाली, वमा लहु मिन हुम मिन जहीर, ये तीसरी है जी। चले बाद में इंशाल्लाह सोच लें, आ जाएगा। अच्छा, तो ये अल्लाह ताला ने, इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने मुशरिकीन की जड़ों को काट दिया जिन बुनियादों की वजह से, जिन वजूहात की बुनियाद पर मुशरिक गैर अल्लाह को पुकारता है। चार बुनियादी वजूहात हो सकती हैं, अल्लाह ताला ने चारों की नफी कर दी। आगे इब्न तैमिया, कौल अबुल अब्बास इब्न तैमिया रहमतुल्लाह की कुनियत है। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह जो हैं मुजद्दद हैं, अपने जमाने के मुजद्दद,
शेख उल इस्लाम का लकब मिला है उनको। आजकल तो हर बंदा यूट्यूब पर आके शेख उल इस्लाम बना होता है ना, ये शेख उल इस्लाम थे। हर बंदा शेख उल इस्लाम, जिसको मुहद्दिस उल असर, शेख उल कुल, शेख उल इस्लाम, ये वो, मतलब आदमी सोच रहा होता है नाम कब आएगा जी, इतने सारे लकब आ रहे हैं। वो आदमी लकब अलकाब में घुमा हुआ होता है, टाइटल्स में घुमा होता है, और नाम का वेट कर रहा होता है, नाम नहीं आ रहा होता। ठीक है, तो ये आज ये अलकाब का दौर है, अलकाब का। शेख, हर बंदा शेख बना हुआ है। शेख तो बल्कि आम लकब है, शेख तो हर बंदे को मिला हुआ है। जो थोड़ी सी दीन की बात कर ले ना, वो शेख हो जाता है। फिर एक आध फतवा दे दे तो वो मुफ्ती भी हो जाता है, और फिर थोड़ी सी वो दूसरे यहाँ के टॉपिक्स पे बात करें तो वो शेख उल इस्लाम, और हदीस के एक आध रावी पर वो तहजीब तहजीब खोल के कोई रुवात पर जरा या तादील कर दे तो वो मुहदिस भी हो जाता है। अल्लाह अकबर, मतलब ये जो है ना वो अजीब ही है। तो कौल ये शेख उल इस्लाम इब्न तैमिया, शेख उल इस्लाम किसको कहते हैं? शेख उल इस्लाम उनको कहते हैं जिनकी हर फील्ड ऑफ नॉलेज में एक पुख्ता इल्मियत और मजबूती हो। इनको फलसफे पे उबूर था, इनको मंतिक पर उबूर था। उस वक्त का जो उस वक्त के जो जदीद इश्यूज थे, जो कि फलसफा, यूनानी फलसफा, ग्रीक फिलोसफी थी, हत्ता के फलसफी कहते थे कि जब हमें कोई फलसफे में मसला आता था तो हम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह के पास जाते थे और पूछते थे, और वो हमें क्लैरिफाई करते थे। हालांकि फलसफा मजमूम है, बुरी चीज है, यानी इन अ सेंस कि जब उसको दीन पर मुंतबिक किया जाए। तो इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह बड़े माशाल्लाह, इतने इनकी किताबें पढ़ के जो है, जो इनकी जो की किताबें पढ़ ले उनकी उनका जहन खुल जाता है। बड़ा एक वसी इल्म, वसी इल्म। आजकल हर बंदा खड़ा हो गया इब्ने तैमिया को जो है वो रहमतुल्लाह तनकीद इल्मी। आप, मैं आपको बताऊं, आप देखें बड़े जो यूरोप में वेस्ट वगैरह में यूनिवर्सिटीज है, हार्वर्ड है, एमआईटी वगैरह और ऑक्सफोर्ड वगैरह है, वहां पे फिलोसफी डिपार्टमेंट में, फिलोसफी में, फलसफे में गजाली को पढ़ाया जाता है, इब्न रुश्द को पढ़ाया जाता है, और राजी को पढ़ा, इमाम राजी को पढ़ाया जाता है वगैरह वगैरह। ये सारे मुतकल्लमीन अशायरा से रिलेटेड हैं, ठीक है। और जो इब्न रुश्द है वो तो एक खाली किस्म के फलसफी हैं, और इसी तरह इब्न सीना है, ये सारे वो फलसफी हैं जिसमें जिन्होंने असमा सिफात का इनकार किया, तरह तरह की जो है वो दीन का सत्यानाश किया है, इनको पढ़ाया जाता है। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह को नहीं पढ़ाया जाता। इब्न तैमिया वो शख्सियत थे कि इन तमाम फलसफियों के सामने पहाड़ की तरह खड़े हो गए, और आज तक इनका जवाब नहीं दिया किसी ने। एरिस्टोटल की फिलोसफी ऑफ लॉजिक जो है, मंतिक को रद्द अल मंतिकीन में रद्द करके फेंक दिया, उसको उड़ा के फेंक दिया मंतिक को, एरिस्टोटल की लॉजिक को इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने। और फिलोसफी को दर तारुज अक्ल व नकल, इनकी किताब है 10 जिल्दों में, द कॉन्फ्लिक्ट ऑफ रीजन एंड रेवलेशन, अकल और नकल में तारुज, जो हम आज बात करते हैं ना कि साइंस जो है वो इस्लाम के मुताबिक नहीं है, या इस्लाम और साइंस में कॉन्फ्लिक्ट है, और अकल में ये बात नहीं आ रही, और इस ये 10 जिल्दों में इस मसले को हल किया है इब्न तैमिया रहमतुल्लाह। वाकई ये लेजेंड लेजेंड है, बहुत इल्मी शख्सियत है। जो शख्स चाहता है कि अपने इल्म के दायरे कार को वसी करे, उनको पढ़े, अपने दौर के मुजद्दिद अहलुल हदीस सलफी, शेख उल इस्लाम इब्न तैमिया, मुहद्दिस, फकीह, हर चीज में इनकी जो है वो माशाल्लाह कंट्रीब्यूशन है। बहुत ही बेहतरीन शख्सियत है। जो शख्स चाहता है कि अपने दीन को पुख्ता, और इनकी शागिर्द कौन है? कौन है इनकी शागिर्द? इब्न तैमिया रहमतुल्लाह की शागिर्द कौन है? इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह, डॉक्टर ऑफ द हार्ट्स, इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह। मतलब इब्न कय्यिम जो है वो उनकी उनकी जहान, ये बड़े जहीन शख्सियत, बड़े जहीन लोग थे। इसी तरह इमाम जहाबी हैं, इब्न कसीर हैं, ये इब्न कय्यिम के, इब्न तैमिया के शागिर्द हैं। अच्छा जनाब, तो ये अपने अबुल अब्बास ने कहा है, अबुल अब्बास यानी इब्न तैमिया ने यही बात कही है जो मैंने आपको बताई, ठीक है। मैं इसका, आप इसका तर्जुमा देख लीजिएगा या पढ़ लीजिएगा, जो मैंने आपको बताई अभी कि 4 जड़ों को काट दिया, ये वही बात यहाँ पे जिक्र की गई है जी। जी, असाइनमेंट के बारे में क्या बात करनी है?
वही मैंने सेकंड असाइनमेंट में दिया है। फर्स्ट असाइनमेंट में क्या सवाल था? अच्छा एक सेकंड, ये कमेंट आया इनकी किताबें तो अरबिक में ज्यादातर। हाँ मैं यही कह रहा हूँ कि अल्लाह के लिए अगर इनकी किताबों को पढ़ना है, इनको पढ़ना है तो अरबी आती हो। बहुत से लोग जो है वो तर्जुमे से काम चलाते हैं और फिर फजूल की हरकतें करते हैं और गलत, क्योंकि इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह की जो है वो मसाइल वो दकीक होते हैं, उसमें उसमें अरबी में अबूर होना चाहिए। आम किताबें जो है वो मिसाल के तौर पर औलिया और रहमान और औलिया और शैतान में फर्क किया है, ये उर्दू में मौजूद है। दारो तारो अकल ये उर्दू में भी मौजूद नहीं, ये आप पढ़ेंगे, ये अर्रद अल मंतकीन ये आप उर्दू में, ये उर्दू में एक तो बात है होंगी नहीं क्योंकि ये उर्दू में तर्जुमा हो नहीं सकता, मुश्किल किताबें हैं। तो आसान किताबें इब्न तैमिया रहमतुल्लाह। हाँ तो बस ये इब्न तैमिया रहमतुल्लाह को अगर इस तरह की आम मसाइल पढ़ने तो इंशाल्लाह उर्दू में पढ़ सकते हैं, लेकिन जो इनकी हैवी किताबें वो अरबी अरबी के बगैर ना पढ़ें, वरना आप काम खराब करेंगे। लोग काम खराब करते हैं, लोग उल्टी सीधी बातें कह के इब्न तैमिया रहमतुल्लाह की तरफ मंसूब करते हैं क्योंकि अरबी में वो ज्यादातर गलतियां करते हैं। अच्छा जनाब, तो असाइनमेंट का क्या सवाल था पहला? कौन सा बाब था? अच्छा तफसीर तौहीद, तफसीर तौहीद। तो सेकंड असाइनमेंट में भी मैंने यही दिया है। सेकंड असाइनमेंट में मैंने एक ही आयत दी है। अच्छा एक सेकंड, सेकंड असाइनमेंट में मैंने यही आयत दी है। सेकंड में तो मैंने एमसीक्यूज दिए हैं। अच्छा ऑन साइट का सवाल है, मुसनफ रहम अल्लाह ने किताब तौहीद में बाब तफसीर तौहीद और शहादत कायम करके अल्लाह ताला का फरमान उलाइक अल्लज़ीना यदउना यब्तगूना जिक्र किया, आयत और बाब में क्या मुनासिबत है? और पहले वाला असाइनमेंट में मैंने तमाम आयतों का, ठीक है तो ठीक है अभी सवाल चेंज कर ले, मैं अभी लिखवा देता हूँ। ऑन साइट वाले है ना सर, ऑन साइट वाले असाइनमेंट लिख लें, और जो ऑनलाइन वाले करना चाहे अपने तौर पर वो भी कर लें, चेक मैं नहीं कर सकूंगा। ठीक है आपकी बात नहीं कर रहा, आप लोगों के चेक करूंगा। मैंने असाइनमेंट वन चेक कर लिया है, आप लोगों का असाइनमेंट वन चेक कर लिया है। अच्छा असाइनमेंट के वो ऑनलाइन एमसीक्यूज के मार्क्स अपडेट हो गए? मैं ऑनलाइन स्टूडेंट से मुखातिब हूँ जी, अपडेट हो गए ना? तो एक सेकंड मैं देख लूँ, यार असाइनमेंट वन के पहले असाइनमेंट के मार्क्स अपडेट हो गए? ठीक है मैं पहले थोड़ा सा एमसीक्यूज ये डिस्कस कर लूँ। अच्छा भाई याद दिला दिया मैं ये, क्योंकि मैंने देखा कि एमसीक्यूज में जो है वो बड़ा बहरान है, क्राइसिस है एमसीक्यूज में, लोगों को मार्क्स अच्छे नहीं है एमसीक्यूज में। ये शायद एक सेकंड पहले देख लेते हैं इसको। और जो आप लोगों ने ऑन साइट वालों ने जो असाइनमेंट किया उसमें खवातीन का जो है बहुत अच्छा था माशाल्लाह, मर्द हजरात में से सिर्फ एक ही ने दिया था और वो भी ठीक था। जी जो आप ऑनलाइन वालों को एमसीक्यूज देते हैं तो वो आप हमें प्रैक्टिस के लिए दे सकते हैं, असाइनमेंट के तौर पे नहीं?
ले लें आप एडमिन से ले लें वो प्रैक्टिस के तौर पर। अच्छा नहीं, ये मैंने तो ईयर टू के एमसीक्यूज चेक ही नहीं किए, सॉरी मैं ईयर वन के चेक किए थे मैंने, उसमें मुझे क्राइसिस दिखाई दे रहा था। ईयर टू के तो आप लोगों ने खुद ही किए, वो ऑटोमेटेड है ना। ईयर वन के मैंने ऑनलाइन ऑन साइट भी, क्योंकि लोग ज्यादा है वहां पे, तो ऑन साइट के मैंने एमसीक्यूज चेक किए थे। ठीक है, सही है। तो मुझे नहीं पता आप लोगों के क्या मार्क्स हैं पहले असाइनमेंट में एमसीक्यूज में, लेकिन बहरहाल वो ईयर वन का था जो मेरे जहन में था। ठीक है, बस ये हम यहाँ तक इसको रखते हैं इंशाल्लाह। और सवाल लिखवा दूं असाइनमेंट का। अच्छा, जो लोग नहीं हैं, जो गायब हैं, उनको आप बताना, आप फिर आपकी जिम्मेदारी है। सवाल बता दूं आपको, एक ही सवाल आप लोगों को देना है। बस एक ही सवाल दूंगा, हाँ 15 मार्क्स का है, बस एक पेज का हो। باب لا يصبح لله بمكان يصبح فيه لغير الله باب لا يصبح لله بمكان يصبح فيه لغير الله باب اس کے بارے میں کہ نہیں ذبح کیا جائے گا اللہ کے لیے اس جگہ جہاں پہ غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کیا جائے گا۔ اس باب کے تحت مصنف رحمہ اللہ لا تقم فيه ابدا یہ آیت لائے ہیں۔ पहला पार्ट लिखें, पहला क्वेश्चन है पार्ट ए, आयत की बाब से क्या मुनासिबत है, आयत से कैसे बाब पर इस्तदलाल किया जा रहा है। ला तकुम फीही अबदा, किताब खोल लें, ये ओपन बुक टेस्ट होता है, ये टेस्ट नहीं असाइनमेंट है। पेज 15, पेज 51 है, पेज 51 باب لا يذبح لله بمكان يذبح فيه لغير الله اس کے تحت پہلی آیت ہے لا تقم فيه ابدا۔ مصنف رحمہ اللہ نے اس آیت سے باب پر استدلال کیسے کیا ہے، پہلا، سیکنڈ پارٹ ہے کنیسہ میں بعض صحابہ سے مروی ہے کہ کنیسہ میں نماز جائز ہے، بعض صحابہ سے مروی ہے کہ کنیسہ میں نماز جائز ہے، تو اس صحابہ کے اس موقف کو کیسے حل کریں اس باب کے، اس باب کی روشنی میں اس کو حل کریں، ایک کانٹرڈکشن آ رہی ہے نا۔ باب اس بارے میں ہے کہ اللہ کے لیے بھی ذبح نہیں کیا جا سکتا جہاں غیر اللہ کے لیے ذبح کیا جاتا ہے، تو کنیسہ میں غیر اللہ کے لیے عبادت انجام دی جا رہی ہے، صحابہ کے فتاوے اس پر کہ وہاں پر نماز پڑھنا جائز ہے، تو اس فتوے کو اس باب کی روشنی میں کیسے حل کریں۔ یہ فتویٰ صحابہ کا، صحابہ کا یہ موقف باب سے ٹکراتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اس کو کیسے حل کریں۔ ابھی آپ اپنے الفاظ میں لکھ لیں، صحیح ہے، سمجھ میں آ گیا؟ ٹھیک، سبحانک اللہ۔ یہ آن لائن کے لیے سوال نہیں ہے، آن لائن جو ایم سی کیوز دیے ہیں بس وہی ہیں، آن لائن کے لیے یہ سوال نہیں ہے۔